इंस्टाग्राम पर आजकल एक बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम आ रही है। जब हमें कोई इंस्टाग्राम स्टोरी में मेंशन करता है तो उसका मैसेज हमारे पास आता है, और अभी इस स्टोरी को अगर हम ऐड योर स्टोरी पे क्लिक करते हैं, यानी कि जिस स्टोरी में हमें मेंशन किया गया है उस स्टोरी को जब हम अपलोड करने की कोशिश करते हैं तो उस रियल स्टोरी में जो मेन स्टोरी है, जो ओरिजिनल स्टोरी है, उसमें साउंड लगा हुआ होता है, वो सुनाई नहीं देता है, उसकी वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं आती है। तो आखिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करते हैं इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। काफ़ी आसान है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ऐसा होता है। अब इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जाना है प्ले स्टोर में और इंस्टाग्राम लिख के सर्च करना है। आप चेक कीजिए, अगर इंस्टाग्राम का कोई अपडेट आया हुआ है तो आपको इसको अपडेट करना है। ठीक है, अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आपको फिर से ट्राई करना है, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो मैं आपको बता रहा हूँ, पहले तो इसको हम अपडेट कर लेते हैं। तो जब इंस्टाग्राम पूरी तरह से अपडेट हो जाए तो आपको चेक कर लेना है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फिर भी ना हो तो आपको क्या करना है, आपको इंस्टाग्राम का ये जो ऐप का आइकन है इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना है। आपको जाना है ऐप इन्फो पे, ठीक है, और यहाँ पर अभी आपको स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। अभी इसका क्लियर कैसे करना पड़ेगा आपको, इसको क्लियर कर दीजिए जहाँ से, और इंस्टाग्राम जो ऊपर आपने ओपन कर रखा है उसको भी क्लियर कर दीजिए। अभी आपको फिर से इंस्टाग्राम ओपन करना है और अभी आपको ट्राई करना है, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, इतना करने पर आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी बाई चांस मान लेते हैं ना हो तो आपको फिर अंत में एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है, आपको इसका क्लियर डेटा करना पड़ेगा। यहाँ पर जो आइकन आई वाला इस पर क्लिक कर दीजिए, स्टोरेज पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर इसका क्लियर स्टोरेज कर दीजिए। लेकिन ये करने से पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप ये क्लियर स्टोरेज करते हैं तो आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है वो इस ऐप से, इंस्टाग्राम से लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको जो आईडी और पासवर्ड है इंस्टाग्राम अकाउंट का वो याद होना चाहिए, क्योंकि जब आप क्लियर स्टोरेज करेंगे तो आपका अकाउंट हो जाएगा लॉग आउट। फिर से लॉगिन करने के लिए आपसे आईडी पासवर्ड पूछा जाएगा, तो वो आपको डालना पड़ेगा, तभी आपका अकाउंट लॉगिन होगा। अगर आपको इंस्टाग्राम का आईडी पासवर्ड मालूम ना हो तो आप क्लियर स्टोरेज ना करें, आप थोड़ा वेट करें, कुछ टाइम के बाद अपने आप ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। इससे ये कोई दिक्कत नहीं है। कभी कभी इंस्टाग्राम में ये एक टेक्निकल प्रॉब्लम है, बहुत सारी यूजर्स, लगभग सभी यूजर्स को कभी ना कभी आती रहती है, अपने आप ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। तो मेन तो आप जब अपडेट कर लेते हैं इंस्टाग्राम को तभी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। बाकी कभी कभार ऐसा होता है, थोड़ा टाइम भी लग जाता है, 1 से 2 दिन का, तो आपको वेट करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू।